हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला गैलेक्ट वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड अनबॉक्स करेंगे। इस कीबोर्ड में हमें मल्टीमीडिया हॉट कीज, 90 एंटी घोस्टिंग कीज, आरजीबी एलईडीज, फुल साइज कीबोर्ड, मेटल अपर, वेरेस्ट्रेस देखने को मिल जाता है। तो चलिए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। अनबॉक्सिंग शुरू करने से पहले अगर वीडियो पर पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अपने यार दोस्तों में शेयर कर दो। ये इसका वेस्ट टेस्ट है। केबल वगैरह तो ठीक ठाक है। ब्रेड केबल दे रखी है इसमें, कोई दिक्कत वाली कोई ऐसी बात नहीं है। इसके ये यूएसबी की भी क्वालिटी ठीक ठाक है। और आपको दिखा दो, ये मेटल है, ये मेटल है तो इसकी थोड़ी की आवाज़ सुनता है। इस पे इस की आवाज़ ऐसी मिलेगी आपको। ये इसका आगे बैक साइड, ये आपको इसमें दो एडजस्टेबल देखने को मिल जाते हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे है। इसको आराम से आप ऐसे एडजस्ट कर सकते हो। ये आपको दिखाता हूँ। वैसे मैं आपको इसको ऑन करके दिखाया था, अभी लाइट गई हुई है और जो मैं ये शूट कर रहा हूँ ये इन्वर्टर की लाइट चल रही है। जो हमारे घर में इन्वर्टर है वो थोड़ा ऐसे लो पावर का है, ज़्यादा चीज़ नहीं चला सकता। पीसी वगैरह मैंने तब चलाने की कोशिश करी थी मगर वो ट्रिप मार जाता है इन्वर्टर। आपको इसका एक फुल रिव्यू की वीडियो आएगी, उसमें मैं आपको इसको लगा के ऑन करके इसका फुल रिव्यू दूंगा।
ये आप लोग इसकी लेंथ देख लो। केबल की लेंथ तो वगैरह काफी बड़ी है, कोई छोटी मोटी तो है नहीं। ठीक ठाक है, वायर की लेंथ में तो कोई कमी है नहीं, जितनी हमें चाहिए होती है उतनी है, परफेक्ट है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ, इसकी प्राइस रेंज की मैं बात करूँ तो ये आपको फ्लिपकार्ट अमेजोन पे आराम से 1500 रुपये में देखने को मिल जाएगा। और कभी कभार कभी ऑफर चल रहा हो तो कोई कूपन पर भी लगा देना इसमें, तो आपको थोड़ा और सस्ता मिल जाएगा। और कुछ ये यूजर मैनुअल भी है इसके साथ। और इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है। तो आज की वीडियो यहीं तक थी, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब के लिए बाय बाय, टाटा।